अंदर मोटर के अंदर पाइपों के अंदर लिक्विड था ना, वो सारा वॉश किया। वॉश करने का तरीक़ेकार ये था, वो और से सुन लीजिएगा क्योंकि बहुत ज़रूरी है, स्किप किया होगा तो उसको समझ नहीं लगेगी। जब हम मशीन चलाएंगे डिटर्जेंट के साथ, तो जब डिटर्जेंट ब्लिंक करना बंद कर दे, ठीक है, तो हम मशीन को भी बंद कर देंगे, ठीक है जी। चाहे मशीन खाली हो, चाहे आप उसमें कपड़े धो लें, ताकि आपका वो भी लिक्विड ज़ाया नहीं होगा। फिर उसके बाद हम फिर स्टार्ट करेंगे नॉर्मल मोड पे डिटर्जेंट के साथ, और फिर उसको चला देंगे। इस तरह हम 5 से 6 दफ़ा करेंगे मशीन के साथ, और मशीन जो है ना आपकी, वो लिक्विड की जगह पानी ले लेगी।